दोस्तों, मेरा नाम नीरज, आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल के। आपको पता है दोस्तों, आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में। चाहे वो खांसी आपकी किसी भी प्रकार की क्यों ना हो, चाहे वो खांसी आपकी कितनी भी पुरानी क्यों ना हो, चाहे वो आपकी खांसी बलगमी खांसी हो या फिर आपको सूखी खांसी हो, तो दोस्तों हम आपको इस वीडियो में बताएंगे बिल्कुल आयुर्वेदिक नुस्खा। इस नुस्खे को आप अपना अगर अपनी खांसी को अपने घर पर ही ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू से आखिर तक जरूर देखें। और मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे लाल रंग में सब्सक्राइब के बटन को ओके कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन आसानी से मिलती रहे। तो दोस्तों हम बात कर रहे थे खांसी के बारे में। खांसी को आप कैसे ठीक कर सकते हैं अपने घर पर ही। अगर आपको बलगमी खांसी है तो आपको क्या करना होगा, आपको 3 सामग्रियां लेनी है। नंबर 1 है दोस्तों 10 ग्राम शहद ले लीजिए। नंबर 2 है दोस्तों 2 ग्राम सौंठ लेनी है। और नंबर 3 पर 1 ग्राम काली मिर्च लेनी है। इन तीनों सामग्रियों को आपको मिक्स करना है। यह तीनों सामग्रियां मिक्स करने के बाद यह 13 ग्राम मिश्रण हो जाता है। तो आपको लेना कैसे है, आपको 7.5 ग्राम सुबह के टाइम लेना है और 7.5 ग्राम शाम के टाइम लेना। तो यह अगर आप नुस्खा अपनाते हैं 15 से 20 दिन, अगर इस नुस्खे को आप अपनाते हैं तो आपको बिल्कुल खांसी से राहत मिल जाएगी। नंबर 2 है दोस्तों सूखी खांसी। अगर आपको सूखी खांसी है तो इसमें आपको एक ही सामग्री लेनी है, जो कि आपको अजवाइन लेनी है। अजवाइन 1 ग्राम लेनी है और अजवाइन को 10 से 15 मिनट 1 कप पानी में भिगो दें। उसके बाद चबा के खाएं और उससे जो पानी निकले या रस निकले उसको आपको निगल जाना है। तो आपको 5 से 7 दिन में सूखी खांसी से राहत मिलेगी। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर देना और शेयर कर देना ताकि किसी जरूरतमंद व्यक्ति तक यह वीडियो पहुंच जाए। दोस्तों मेरे नए मेहमानों से एक बार फिर से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आता है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में हिंदी में लिख दिया है, आप डिस्क्रिप्शन को भी पढ़ सकते हैं। अगर आपको कोई सुझाव या और कुछ देना है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके सुझाव दे सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में फिर से मुलाकात होगी।